यस। डॉक्टर साहब, आज हम आपके लिए प्रोडक्ट लाए। आप बताइए बच्चों की सेहत के लिए अच्छा है या नहीं। ओके, दिखाइए मुझे कौन सा प्रोडक्ट है। ये देखिए, ये प्रोडक्ट आज हम आपके लिए लाए। ओके, चलें स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि क्या प्रोडक्ट लेकर आए हैं हमारे लिए। आज हमारे एक पेशेंट आए हैं। अच्छा जी, ये है जी फुल स्पीड के नाम से और मिस्टर स्नैक के नाम से ये प्रोडक्ट है। और आज हमारे पास ये लेकर आए हैं हमारे एक, और ये इस प्रोडक्ट को जो से हम लोगों ने रिव्यू करना है कि भाई ये है प्रोडक्ट कैसा। गोल्डन फूड इंडस्ट्री वालों का है ये प्रोडक्ट, आप देख सकते हैं, और कराची पाकिस्तान में मैन्युफैक्चरिंग है, हलाल फूड है, और बड़ा अच्छी पैकिंग की हुई है इन लोगों ने। फुल स्पीड स्नैक्स के नाम से है, और बड़ी अच्छी और दिलकश किस्म की जो सी पैकिंग है, और एक्सपायरी डेट भी मेंशन है इन पे, और कोई और लैंग्वेज भी लिखी हुई है, और इंग्लिश में इनके इंग्रेडिएंट्स भी लिखे हुए हैं। चलें, हमारे पास जो डिमांड आई है इस प्रोडक्ट की वो ये आई है कि इसको जो सा है चेक किया जाए, इसका रिव्यू किया जाए कि प्रोडक्ट आया खाने में कैसा है, और इसका टेस्ट कैसा है, और बच्चों की हेल्थ के लिए अच्छा है या नहीं है, और हम इसको कितने मार्क्स में रेट करते हैं आउट ऑफ 10 में से। तो उसको खोलते हैं। पैकिंग तो बड़ी शानदार की हुई है। एक प्लेट ले लेते हैं हम लोग, और उस जार में डाल के देखते हैं कि ये प्रोडक्ट कैसा है। पैकिंग तो बड़ी अच्छी है, और अब देखते हैं इसकी जो मेरे ख्याल कॉस्ट वगैरह जो है वो 10 रुपीज़ है, आई थिंक सो। सलांटी की तरह का ये प्रोडक्ट है, और ये इसमें कुछ सलांटी की तरह की चीज़ है, और देखने में तो ये नीट एंड क्लीन ही लग रहे हैं, लेकिन इसमें पीसीस कुछ कम है। 2 4 6 8 10 12 पीसीस हैं 10 रुपीज़ में, और दिखने में तो ये क्रिस्पी लग रहे हैं। तोड़ के इसको देखते हैं कि ये कैसा है। तोड़ने में भी ये अच्छा है, क्रिस्पी है। आवाज़ अगर आपको आ रही हो उसकी, तो बड़ा अच्छा जो सा है, इसमें क्रिस्पीनेस है, और मसाला वगैरह इसमें नॉर्मल ही नज़र आ रहा है, लेकिन खा के चेक करते हैं, टेस्ट करते हैं, और फिर इसका रिव्यू अच्छे से करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खाने में तो बड़ा कमाल है भाई। मसालेदार है, स्पाइसी है, थोड़ा सा लाइट स्पाइसी है, मीडियम स्पाइसी हम लोग इसको कह सकते हैं, और क्रिस्पी बेहतरीन है, और थोड़ी सी इसमें खटास भी है, और बड़ा अच्छा जो सा प्रोडक्ट इन लोगों ने बनाया हुआ है। अमेजिंग। तो ये जो सा है खाने के लिए जो सा है, अगर देखा जाए तो इसको ओवरऑल अगर हम लोग